हेलो फ्रेंड्स, आज हम जानेंगे कॉफ सिरप के बारे में जो मेडिकल स्टूडेंट के लिए इम्पोर्टेंस होते हैं। ठीक है, पहला हम लोग जानेंगे कोरेक्स डीएक्स सिरप। यह एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियों को कम करके काम करता है और यह एलर्जी के लक्षणों को जैसे बहती नाक, आंखों से पानी, छींक आना और गले में इरिटेशन से राहत देता है। ये जो सिरप होते हैं आसानी से किसी मेडिकल पर मिल जाएंगे। अगला नेक्स्ट है ग्रिलेंटियस सिरप। यह एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है जिसका इस्तेमाल खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है जिससे कफ आसानी से बाहर निकल सके और यह नाक बहने और आंखों से पानी निकलने और गले में जलन की समस्या को दूर करता है। अगला नेक्स्ट है अस्थालिन सिरप। इसका यूज अस्थमा और क्रोनिक डिजीज के लक्षणों जैसी खांसी, सांस लेने में घरघराहट और सांस फूलने आदि से छुटकारा पाने के लिए किया जाता है। यह वायुमार्ग की मांसपेशियों को आराम देने में मदद करता है जिससे वह चौड़ा हो जाता है और सांस लेने में आसानी हो जाती है। जिसे क्रोनिक डिजीज, उसमें क्रोनिक डिजीज का मतलब दिया है। ये क्रोनिक डिजीज ये होता है कि जो बहुत ज़्यादा बढ़ गया हो, कोई मतलब जो जैसे खांसी हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया हो, उसमें ये सिरप बहुत अच्छा काम करता है। अगला है चेरी कफ 12 सिरप। यह एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह मस्तिष्क में खांसी के केंद्र की गतिविधियों को कम करके काम करता है और यह एलर्जी के लक्षणों जैसे बहती नाक, आंखों से पानी, छींक आना और गले में खराश से राहत देता है। अगला नेक्स्ट है अस्थाकाइन डीएक्स। यह सिरप शुगर फ्री होता है और एक कॉम्बिनेशन दवा है जिसका इस्तेमाल सूखी खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह छींकने, नाक बहने, आंखों से पानी निकलने और गले में जलन जैसे एलर्जी के लक्षणों से राहत देता है और यह बंद नाक या जकड़न से भी राहत दिलाता है। अगला नेक्स्ट है चेरी कफ एनएस। यह सिरप एक कॉम्बिनेशन वाली दवा है जिसका इस्तेमाल बलगम वाली खांसी के इलाज के लिए किया जाता है। यह नाक, श्वास नली और फेफड़ों में बलगम को पतला करता है जिससे बलगम को बाहर निकालने में आसानी होती है और यह नाक बहने, छींकने, खुजली, आंखों से पानी निकलने की समस्या को भी दूर करता है। अगला नेक्स्ट है कॉफलेट सिरप। यह सिरप खांसी की आयुर्वेदिक दवा है। यह खांसी को कम करता है और सूखी खांसी समेत सभी तरह की खांसी में इसके सेवन से फायदा मिलता है और यह हिमालय कंपनी का बना होता है और ये जो हिमालय कंपनी है आयुर्वेदिक कंपनी होती है। ठीक है, इसी तरह से मेरा और आगे वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू, धन्यवाद।